हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है एक और वीडियो में। दोस्तों, आप सब कैसे हैं? आशा करते हैं कि आप सब अच्छे और स्वस्थ होंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, आज हम जिस टॉपिक पे बात करना चाहते हैं वो है बच्चों में खांसी जुकाम। खांसी जुकाम आजकल बहुत तेज़ी से चल रहा है, क्योंकि दोस्तों अभी मौसम चेंज हो रहा है। इस वजह से खांसी जुकाम ज़्यादा चल रहा है। अभी बच्चों में ज़्यादातर प्रॉब्लम हो रही है। तो हम आप सबको बता दें कि आप सबके लिए लेकर आए हैं एक सिरप। ये 2 सिरप हैं। 2 सिरप में ही आप लोग खांसी जुकाम दूर भगाएं। बहुत ही फ़ायदेमंद है ये सिरप। तो दोस्तों, हम बात कर लेते हैं। ये सिरप जो देख रहे हैं आप लोग, जूकामीन। ये जूकामीन, इसमें बात कर लेते हैं इसमें है क्या दवाइयाँ। तो पैरासिटामोल और क्लोरोफेनिरामिन मैलेट, फिनाइलफेनिरामिन हाइड्रोक्लोराइड सस्पेंस। तो दोस्तों, जैसा कि आप सब देख सकते हैं, इसमें दवाइयाँ जो मिली हुई हैं ये। और इसमें बात करते हैं पैरासिटामोल 125 mg, क्लोरोफेनिरामिन मैलेट 1 mg, फिनाइलफेनिरामिन हाइड्रोक्लोराइड 2.5 mg। तो दोस्तों, ये सिरप जुकाम खांसी में यूज किया जाता है। और ये दोस्तों, ये है जीमॉक्सी। इसमें बात करते हैं इसमें क्या मिला हुई है दवाइयाँ। तो एमोक्सिसिलिन और पोटेशियम क्लोराइड 28.5 mg है और एमोक्सिसिलिन 200 mg है। तो दोस्तों, ये एंटीबायोटिक दवाई है, एंटीबायोटिक है और ये है एंटीकोल्ड। तो दोस्तों, ये जैसा कि खांसी जुकाम आजकल क्या है, बच्चे गर्म ठंडा का मौसम चल रहा है तो फैन के नीचे जैसे हम सुला देते हैं, या कभी सुबह कभी दोपहर में नहला दिए, या ठंड गर्म चीज़ें खा ली हैं, आइसक्रीम वगैरह बच्चे खाते ही हैं आजकल, तो उससे भी जुकाम हो जाता है। तो दोस्तों, बात कर लेते हैं इसमें क्वांटिटी की कि देना कितना है। तो ये जूकामीन है, जैसा कि इसमें देखा जाए तो ये 5 ml में इतनी दवाइयाँ हैं जो। तो आप अगर बच्चा 3 साल से 5 साल तक है तो आप 5-5 ml 3 टाइम दे सकते हैं इसको। और उससे छोटा है, जैसे 3 साल से नीचे है बच्चा, तो आप उसको 2.5 ml से 5 ml तक दे सकते हैं। जैसे बच्चा छोटा है तो आप उसको 2.5 ml से 3 ml या 4 ml दे सकते हैं, जैसा कि दिक्कत जिस हिसाब से हो। जिससे कम दिक्कत है तो आप 2.5 ml 3 टाइम दे सकते हैं। अगर ज़्यादा है तो आप 3 ml या 4 ml बढ़ा सकते हैं, डोज उसका 3 टाइम दे सकते हैं। जैसे कि लेकिन बच्चा 1.5 साल से ऊपर हो।
अगर 1.5 साल से नीचे है तो उसमें क्वांटिटी कम हो जाएगी। और ये है एंटीबायोटिक सिरप। एंटीबायोटिक है जो ये भी 3 साल से ऊपर है बच्चा तो 5 ml सुबह शाम दे सकते हैं आप। अगर उससे छोटा है 1 साल से ऊपर है 1-1.5 साल से तो आप उसको 2.5 ml दे सकते हैं सुबह शाम। तो दोस्तों ये दवाइयाँ घर पे रखें आप, आजकल ज़रूरी है, बच्चे को दिक्कत हो या ना हो फिर भी रखें। और एक बार आप इस दवाइयों को दें, आराम हो जाए, क्योंकि इमरजेंसी में हम हॉस्पिटल नहीं ले जा पाते कई बार बच्चों को। तो ये दवाइयाँ घर पे रखें और एक बार ये दवाइयाँ दे दें, फिर आराम हो जाए। रात बिरात कभी भी अगर दिक्कत हो रही है तो दे दें। फिर आप चाहे डॉक्टर को दिखा सकते हैं, डॉक्टर के अकॉर्डिंग ही आप दवाइयाँ करें, डॉक्टर को दिखा के उसके बाद दवाई लें। ये फर्स्ट एड है, जैसे कि आप इमरजेंसी के लिए दवाइयाँ रख सकते हैं और कभी भी दिक्कत आ रही बच्चों में दे दें। तो उसके बाद आराम हो जाए तो आप डॉक्टर के पास ले जाएं और उसको दिखा के, बच्चे को डॉक्टर को दिखा के और बता दें ये दवाइयाँ दी हैं और उसके बाद ही दवाई इस्तेमाल करें। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में।